हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सरताज हुसैन और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल माय वीडियोस में। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं के के एक ब्लूटूथ स्पीकर का, जिसका नाम है KDM SP1199। ये देख सकते हैं, इसका बॉक्स है। ऊपर की तरफ हमें के की ब्रांडिंग मिलती है, म्यूज़िक फॉरएवर, मॉडल नंबर, और फिर यहाँ पे कुछ इसके हाइलाइट्स फीचर हैं, जैसे कि पावरफुल बेस के साथ में ये आता है। इनबिल्ट TWS का सपोर्ट है। ये इसमें अंदर बहुत अच्छी चीज़ देखी मैंने कि इस स्पीकर के अंदर जो इतना कम प्राइस में आता है, इसके अंदर TWS का फंक्शन दिया हुआ है। अगर आपको नहीं पता है TWS क्या होता है, तो TWS के थ्रू आप दो स्पीकर को एक साथ एक ही फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं और स्टेरियो साउंड का मज़ा ले सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है कि इसके अंदर इनबिल्ट TWS है। मेरे पास ऐसा एक और स्पीकर है, वो मेरे भाई के पास में है। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि दो स्पीकर को कैसे एक साथ कनेक्ट करते हैं। तो तब तक आप जुड़े रहिएगा। और यहाँ इसका नाम है वंडर बूम। बूम से मतलब कि काफ़ी इसका अच्छा बेस है। और यहाँ पे इसका ये कुछ डिटेल दी गई है, तो आप इसे वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। इसके अंदर सबसे अच्छी खास बात यह है कि अगर आप म्यूज़िक नहीं सुनना चाहते हो तो आप इसको डिस्कनेक्ट कर दीजिए और ये 15 मिनट के बाद खुद ही ऑफ़ हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा इसके अंदर फीचर है, मतलब आपको उठ के नहीं जाना पड़ेगा स्पीकर को बंद करने के लिए, कहीं दूर रखा हुआ है तो। और यहाँ ये कुछ दिया हुआ है। इसके अंदर ब्लूटूथ वर्जन 4.2 है। ट्रांसमिशन डिस्टेंस 10 मीटर, यानी कि 10 मीटर तक ये रेंज को रखेगा, आपके ब्लूटूथ से डिस्कनेक्ट नहीं होगा। और इसके अंदर जो हॉर्न स्पेसिफिकेशन है वो 4.5 mm है, 4 ओम, 3 वोल्ट। और इसका जो आउटपुट है वो 3 वोल्ट का है, यानी कि इसके अंदर जो स्पीकर है वो 5 वोल्ट का नहीं है, वो 3 वोल्ट का है, 3 वोल्ट का है। वर्किंग वोल्टेज 5 आउटपुट। तो चलिए इसको अब डब्बे को खोलते हैं। सबसे पहले हमें ऊपर ये मिल जाता है। इसके अंदर जाहिर सी बात है केबल होगी चार्जिंग के लिए, फिर भी हम खोल के देख लेते हैं। केबल ही है और कुछ नहीं है, जो कि इतनी कोई ख़ास नहीं है। इसको रखते हैं साइड में। ये है हमारा स्पीकर। स्पीकर को हम देख लेते हैं। तो आप ये देख सकते हैं, ये कुछ इस कलर में आता है, काफ़ी खूबसूरत है। सामने KDM की ब्रांडिंग है, KDM म्यूज़िक फॉरएवर। और ये जो चाली है ये काफ़ी अच्छी है, मतलब कि ग्रिप पकड़ने में काफ़ी इजी रहता है। और जिस पर ये डिज़ाइन दिया है, ये म्यूज़िक है, गिटार है, और ये स्टैप के सिंबल दिए हुए हैं, डिस्क बनी हुई है। ये काफ़ी अच्छा, मतलब कि अच्छा लगता है। और ऊपर प्लास्टिक है पूरा, नीचे ही प्लास्टिक है। और यहाँ इसका एक बेस रेडिएटर है, जो इसके बेस को काफ़ी इन्हेंस कर देगा। अब मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आती है कि यहाँ पे कंपनी ने लिखा है कि इसके अंदर 1000 mAh की बैटरी है, और बॉक्स पे लिखा है कि 5000 mAh की बैटरी, 500 mAh की बैटरी है। तो एक्चुअली कितनी बैटरी मुझे भी नहीं पता। तो ऊपर की तरफ इसके कंट्रोल हैं, ये प्लेन पॉज, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, ये कॉल पिक करने के लिए, और ये पावर ऑफ का बटन है हमारा, और पावर ऑन करने के लिए। इसी के अंदर आपको दो इंडिकेटर दिए हुए हैं, ऑफ़ और ऑन के, और चार्जिंग के वक्त ये यहाँ पे लाइट रेड हो जाएगी और ऑन के वक्त ब्लू रहेगी। और पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ चार्जिंग पोर्ट दिया हुआ है, दूसरा और कुछ भी नहीं है। अभी आज जिस रेट में ये आता है, तो इसमें क्या उम्मीद कर सकते हैं। ये 450 रुपये का है, और 450 रुपये के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा है, क्योंकि मैं खुद ऐसा स्पीकर 2 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। वो मेरा नहीं था, वो मेरे भाई का था, उसी को देख कर मैं ये लेके आया। तो और यहाँ ये ग्रिप है। तो चलिए फिर इसका साउंड चेक कर लेते हैं और फिर बताते हैं आपको। और मैं इसका 2 महीने बाद मैं एक और वीडियो लेके आऊँगा, क्योंकि 2 महीने बाद में इसकी क्या स्थिति है, ये कैसा काम कर रहा है, कितना बैटरी बैकअप ये दे रहा है। तो चलिए इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, हमने यहाँ अपना KDM स्पीकर वंडर बूम को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर लिया है, और हम यहाँ पे इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे कोई भी बॉलीवुड सॉन्ग को यूज़ नहीं कर सकता, बिकॉज़ कॉपीराइट आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे नॉन कॉपीराइट सॉन्ग यूज़ करने वाला हूँ।
अभी आप जो आवाज़ सुनेंगे इस स्पीकर की वो मेरे माइक के थ्रू फिर अपने फ़ोन के स्पीकर के थ्रू सुनेंगे, तो आपको एग्जैक्टली आवाज़ तो नहीं आएगी, लेकिन आपको थोड़ा बहुत आइडिया तो मिल ही जाएगा कि इसकी आवाज़ कैसी है। No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा मैंने साउंड टेस्ट किया इसका, तो साउंड की बात करी जाए तो उसका साउंड आउटपुट काफ़ी अच्छा है। जिस रेट में ये आता है, जिस प्राइस में ये आता है और जिस स्पेक्स के साथ में आता है, मेरे ख्याल से ये टीजी के स्पीकर से तो बहुत ही बढ़िया है। आप इसके नीचे भी कुछ इसके फ़ीचर दिए हुए हैं। वायरलेस स्पीकर KDM का ये मॉडल नंबर है और ये 3 वोल्ट का पावर आउटपुट ये जनरेट करता है, यानी कि ये 5 वोल्ट का नहीं है, सिंगल स्पीकर है, 3 वोल्ट का स्पीकर इसमें दिया हुआ है। और 3 वोल्ट के स्पीकर के हिसाब से ये बहुत ही अच्छी साउंड करता है। और 1000 mAh की बैटरी दी हुई है, जिसे कंपनी क्लेम करती है कि आप 3 घंटे तक इसे सुन सकते हैं लगातार। पर ऐसा नहीं है, आप सिर्फ 2 घंटे तक ही इसमें सुन सकते हैं म्यूज़िक को, वो भी सिर्फ 70% वॉल्यूम पे। तो स्पीकर काफ़ी अच्छा है, आवाज़ काफ़ी अच्छी है, आपने सुनी होगी। अब आपको फ़ोन के अंदर तो इतनी अच्छी आवाज़ नहीं आएगी, लेकिन आप इसको एग्जैक्ट आप रियल में सुनेंगे तो आपको आवाज़ काफ़ी अच्छी लगेगी। बहुत अच्छा साउंड करता है ये, बहुत ही तगड़ा बेस है इसका। इतना तगड़ा तो नहीं है कि JBL को बॉट को टक्कर दे सके, लेकिन प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया है, जो आपको इस प्राइस के अंदर किसी भी नहीं मिलेगा। और मैंने इसको ऑफलाइन मार्केट से लिया है 450 रुपये का। आप भी चाहें तो इसको ले सकते हैं अगर आपको पसंद आया ये। अमेज़ॉन के ऊपर भी अभी ये 450 रुपये के अंदर बिक रहा है। अगर आपको चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक डाल दूँगा। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरा रिव्यू और अनबॉक्सिंग वीडियो पसंद आया होगा। मैं इसको मतलब कि मैं प्रॉपर यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं जस्ट उसको अपने पर्सनल यूज़ के लिए लेके आया था। तो मैंने सोचा कि इसका एक रिव्यू वीडियो बना देते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बस, थैंक यू।